आज का वीडियो हमारा ना बहुत ही डिफरेंट जाने वाला है एंड अमेजिंग भी यार, क्या बताऊँ। आज हम बहुत ही डिफरेंट चीज़ शूट करने वाले हैं। आज हम कोई ट्रैवल व्लॉग शूट नहीं कर रहे हैं, कोई नॉर्मल व्लॉग भी शूट नहीं कर रहे हैं। आज हम शूट करने वाले हैं अनबॉक्सिंग। वो भी पता है किस चीज़ की गाइस? गेस करो किस चीज़ की हो सकती है। A few moments later. यार तुम लोग को बहुत टाइम लगाओगे गेस करने में। मैं ही बता देती हूँ। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं K617 RGB कीबोर्ड की, रेड ड्रैगन का K617 RGB मैकेनिकल कीबोर्ड। एंड इसका मैं आपको दिखा देती हूँ बाहर से लुक। ये देखो, ये इसका बॉक्स है एंड देखो ऊपर से कितना प्यारा लग रहा है यार। ये जब हम इसको अनबॉक्स करेंगे तो कितना मस्त लगेगा ना अंदर से। सो गाइस वेट ख़त्म करते हैं एंड बढ़िया सी चीज़ की ना अनबॉक्सिंग स्टार्ट करते हैं। मेरा भी कब से मन कर रहा था यार इस पर वीडियो बनाने का। मैं भी आप सबको दिखाना चाहती थी क्या मस्त मतलब प्रोडक्ट है ये रेड ड्रैगन का, बेस्ट आउट ऑफ बेस्ट प्रोडक्ट। तो बिना टाइम वेस्ट करें ना, फालतू की बातें नहीं बोलेंगे कुछ भी। अब हम सीधा अनबॉक्सिंग पे आते हैं। ओके, सो लेट्स बिगिन। ये ऊपर से लुक देखो गाइस कीबोर्ड का, कितना बढ़िया ब्यूटीफुल लुक आ रहा है। इसके बॉक्स पे रेड ड्रैगन का साइन, यहाँ पे हॉट स्वैपेबल स्विचेस, रेड स्विच तो दिया हुआ है, वो सब बना हुआ है इस पर प्रिंटेड। एंड बैक साइड पे आपको ये सब मिल जाएगा इसका। मैंने इसको टेयर कर दिया है यहाँ से। सो नाउ लेट्स ओपन द बॉक्स एंड स्टार्ट द अनबॉक्सिंग। सो गाइज हमें अंदर से कीबोर्ड हमें ऐसे मिलेगा। ये देखो पूरा पैक। इसको इसके अंदर से निकाल के देखते हैं गाइस क्या मटेरियल मिलता है हमें। लुक दिस कीबोर्ड, व्हाट अ ब्यूटी गाइस, व्हाट अ ब्यूटी। बढ़िया लग रहा है एंड ये देखो क्या बढ़िया इसका डिज़ाइन है। इसकी बिल्ड क्वालिटी ना काफ़ी सही है यार, पूरा प्लास्टिक का बना हुआ है। एंड 2790 मैंने इसे बाई किया था, उसके हिसाब से क्या क्वालिटी आई है यार, कितना सही मस्त आया है। यू कैन हैव अ लुक, दिस इज़ अ 60% कीबोर्ड। 61 की इसके लेआउट के साथ आता है ये। एंड इसका बैक लुक कुछ ऐसा आ जाएगा। यहाँ पे भी रेड ड्रैगन का साइन है एंड ये एलिवेशन के लिए क्लिप्स आती हैं इसके साथ में। वैसे ये बहुत एलिवेटेड बना हुआ है बट आप इसको और भी कर सकते हो इन क्लिप्स के थ्रू। काफ़ी स्टडी क्वालिटी है यार इसकी, मतलब जितना भी इसको बेंड कर लो ना होगा नहीं है। एंड लुक देखो इसका कितना प्यारा लुक है यार। एंड यहाँ पे गाइज आपको ये टाइप A to टाइप C केबल मिल जाती है। इसकी क्वालिटी भी काफ़ी ठीक ठाक सी है, मतलब वायर बहुत सही है प्राइस के अकॉर्डिंग। अभी मैं आपको कीबोर्ड को कनेक्ट करके इसको दिखा दूँगी कैसे इसकी लाइटिंग्स वगैरह आएंगी। और इसी के साथ गाइज आपको ये की कैप कूलर मिल जाएगा, इससे आप स्विचेस पुल आउट कर सकते हो एंड दूसरे लगा सकते हो। एंड बॉक्स के अंदर भी बहुत कुछ आया है, अभी देखते हैं हम क्या है। इसको कीबोर्ड को रख देते हैं यहाँ एंड बॉक्स ओपन करके देखते हैं। इसमें आपको ये मिल जाएगी हमारी यूज़र मैनुअल आती है रेड ड्रैगन की। आपको कीबोर्ड कैसे यूज़ करना है सब इसमें होगा। आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हो। ये बॉक्स के पीछे यहाँ पे QR कोड बना हुआ है, ये रहा, हियर इज़ द QR कोड। आप यहाँ से यूज़र मैनुअल डाउनलोड कर सकते हो। एंड साथ में आते हैं ये रेड ड्रैगन के स्टिकर, यू कैन प्लेस इट एनी वे यू वॉन्ट। एंड और मिल जाएगा आपको, देखो यहाँ पे स्पेस बनी हुई है, इसी स्पेस के अंदर ये सब रखा हुआ था। बॉक्स को कर देंगे साइड। ये आपको मिल जाएंगे 4 एक्स्ट्रा स्विचेस। मैं इसको ओपन करके दिखाती हूँ। सी गाइस ये आपको मिल जाते हैं 4 एक्स्ट्रा स्विचेस। आप मतलब इसको अगर आप उनको यूज़ करके बोर हो गए तो आप इनको लगा सकते हो। वो की कैप कूलर जो था इससे आप पुल आउट करके इसको एंड यहाँ पे प्लेस कर सकते हो इनको। ये आपको 4 मिल जाएंगे रेड स्विचेस। अगर आपको ब्लू स्विचेस मंगाने हैं या दूसरे स्विचेस मंगाने हैं तो आप इनकी वेबसाइट पे जाके ऑर्डर कर सकते हो। मतलब आपको वैसे तो मिलेंगे नहीं, ये वैसे प्रोवाइड नहीं कराते, ये कस्टमर की डिमांड पे प्रोवाइड कराते हैं। तो आप इनको इनके कस्टमर केयर पे जाके मैसेज कर सकते हैं, वहाँ से आपको मिल जाएंगे। एंड गाइज ये कीबोर्ड ना वाइट एंड ग्रे मोनोक्रोमेटिक थीम में आता है। अगर आपका सेटअप कुछ वाइट एंड ग्रे टाइप का है ना तो उसके ऊपर तो यार एकदम मसाला लगने वाला है यार। एक बार ट्राई ज़रूर करना है इसको लेके। अभी इसके और फीचर्स दिखाती हूँ मैं आपको। सो गाइज अगर हम इसकी क्वालिटी की बात करें तो ये देखो पूरा ओवरऑल प्लास्टिक है, इसमें मेटल कहीं भी नहीं है एंड एलिवेशन के साथ है पूरा कीबोर्ड। अभी देखो इसमें जो टाइप C USB है वो लेफ्ट साइड पर है, यू कैन सी। एंड अभी मैं इसको प्लग इन कर देती हूँ। और जो आपको सेटअप जाएगा ना, मेन थिंग ये है, अगर आपका सेटअप लेफ्ट साइड में है ना तो काफ़ी क्लीन सेटअप आने वाला है। अगर आपका PC लेफ्ट साइड होगा ना तो ये वायर ऐसे जाने वाली है। अगर आपका PC और राइट साइड में लगा रहे हो इसको तो बहुत ही थोड़ा हेक्टिक सा सेटअप
प्लेयर्स जो होते हैं उनको पूरा क्लीन सेटअप चाहिए होता है, तभी इसका मतलब 60% कीबोर्ड ही इसीलिए है क्योंकि उनको माउस में स्पेस भी चाहिए होता है काफ़ी। एंड बाकी इसका यूसेज और इसके जितने भी कंट्रोल्स हैं मैं आपको भी बताती हूँ। गाइज इस कीबोर्ड में ना आपको 2mm का की ट्रैवल मिल जाएगा। एंड रेड ड्रैगन जो ब्रांड है इसकी, उसका कहना है कि इसमें 50 मिलियन क्लिक ऑपरेशंस हैं, मतलब लाइफ टाइम चलाओ इसको। एंड अभी मैं आपको इसमें जो साउंड वगैरह है सब अभी टाइप करके दिखाती हूँ कुछ, तो आपको पता लग जाएगा क्या साउंड आ रही है रेड स्विचेस में। ये देखो गाइस इसके प्रीसेट्स कितने बढ़िया आ रहे हैं यार। ये है हमारा RGB इफेक्ट इसका जो है सारा। एंड ये देखो कितना बढ़िया इफेक्ट दे रहा है। इसको आप मतलब आपको रात में अंधेरे में गेमिंग करनी हो, पढ़ाई करनी हो, जो करनी हो आप उसको यूज़ कर सकते हो। इतना बढ़िया लुक देता ना यार, ये सही में आपका सेटअप 7 स्टार बना देगा सीरियसली। एंड गाइस आप ये देख ही सकते हो कितना प्यारा RGB इफेक्ट आ रहा है यार। एंड ये जो हमारा कीबोर्ड है ना, ये पर की RGB के साथ आता है, मतलब आप अपनी चॉइस के हिसाब से ना इन कीज़ में कस्टमाइजेशन कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग RGB सेट कर सकते हो इसके सॉफ्टवेयर के थ्रू। वो सॉफ्टवेयर भी मैं आपको अभी चला के दिखाऊंगी कैसे कंट्रोल करना है उसे। एंड इसके कंट्रोल्स की बात करें तो FN प्लस ऑल्ट दबाओगे ना यहाँ पे, तो देखो डिफरेंट मोड्स आ जाएंगे आपके पास RGB के। आपका जो मन करे वो आप वो लगा सकते हो इसमें। एंड गाइज अगर हम इसमें FN प्लस M दबाएंगे ना, तो देखो हमें ये 5 मोड्स की वो मिल जाएगी हमें लाइटिंग। हम इसको अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। FN प्लस कॉमर दबाएंगे ना, तो ये देखो ये लाइटिंग स्पीड चेंज होती रहेगी, स्लो हो गई, फिर आप इसको अपने अकॉर्डिंग फास्ट कर सकते हो, जैसा आपको चाहिए ना आप वैसा कर सकते हो इसको। अगर हम FN प्लस स्पेस बार दबाएंगे ना, तो हमारे सारे कलर एक जैसे हो जाएंगे। एंड अगर आप फिर कोई बटन दबाओगे ना, तो सारा आपका सेम वैसे हो जाएगा इफेक्ट्स जैसे आपको चाहिए थे। तो गाइस अब करते हैं इसके साउंड की बात। ये देखो मैं आपको टाइप करके दिखा देती हूँ, आप मतलब अलर्ट होकर सुनना। इसके साउंड रेड स्विचेस के साउंड जो आते हैं, ये जो थी हमारे रेड स्विचेस के साउंड। एंड अगर आपको चेंज करवाना है, आप रेड स्विचेस यूज़ कर करके बोर हो गए हो, तो आप ब्लू यूज़ कर सकते हो। इनकी वेबसाइट पर मिल जाएंगे, तो मैंने अभी आपको बताया था, तो आपको अपनी डिमांड पर मंगवाने पड़ेंगे, मतलब ऐसे अवेलेबल नहीं होते। फिर आते हैं हमारे ब्राउन स्विचेस जो मतलब टैक्टाइल होते हैं, हल्की फुल्की साउंड करते हैं, मतलब रेड से ज़्यादा थोड़ी बहुत ही करते हैं। फिर हमारे आते हैं जो ब्लू स्विचेस होते हैं ना, ये एकदम बहुत ज़्यादा वाली साउंड करते हैं। तो सबसे बेस्ट रहते हैं हमारे रेड स्विचेस और ब्राउन स्विचेस। तो आप अपने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हो जो स्विचेस आपको सूट करें। एंड चलो स्विचेस का ध्यान दे दिया, मैंने साउंड का ध्यान दे दिया। अब आते हैं हम इसके सॉफ्टवेयर को यूज़ कैसे करना है, वो मैं आपको बता देती हूँ। तो कई हमें यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस मिल जाता है सॉफ्टवेयर का, ऐसे भर रहे यार कितना मिलेगा बढ़िया चीज़। एंड ये मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखो यहाँ पे 3 प्रोफाइल हैं, प्रोफाइल 1 2 3। यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो, डिफरेंट एडिटिंग मोड सेट कर सकते हो। आपको मैक्रो कीज असाइन करनी है, मतलब मैक्रो एडिटिंग करनी है, या मीडिया कीज असाइन करनी है, और वो सब इन 3 प्रोफाइल में हो जाएगा, आपको जितना भी जिसमें देना है आपको। एंड यहाँ पर ये आ जाता है हमारा मैक्रो एडिटर। मैक्रो एडिटर आपको पता ही होगा क्या होता है। यहाँ पे मैक्रो एडिटर का मतलब होता है कि जैसे आपको किसी भी कीज़ के लूप बनाने हैं या डिफरेंट कीज़ पे डिफरेंट फंक्शन असाइन करने हैं, तो आप वो इस मैक्रो एडिटर के थ्रू कर सकते हो। वो आप यहाँ से इसकी सेटिंग्स कर सकते हो। एंड देन आता है हमारे देखो लाइट वाला ऑप्शन है ना, ये देखो इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो ये ऑप्शंस वाला एरिया आ जाएगा। यहाँ पे आप इसमें सेल्फ डिफाइन करोगे ना, तो मतलब पर की RGB आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो इस पे थ्रू, जैसा आपको ठीक लगेगा। तो यहाँ पे जैसे मैंने ये कलर लगा दिया, ये ब्लू कलर मैंने सेट कर दिया यहाँ पे। एंड मैंने इसको कर दिया, तो ये मेरे कीबोर्ड की ये वाली चीज़ जो आ जाएगी ब्लू कलर की आ जाएगी। ऐसे करके आप इसमें कॉर्निक कीज असाइन कर सकते हो डिफरेंट कलर्स के साथ। ये बहुत ही काम की चीज़ है, मतलब ये कीबोर्ड के साथ जो सॉफ्टवेयर आ रहा है ना, ये हर किसी कीबोर्ड में नहीं आता। वो आपको इसमें स्पेशली रेड ड्रैगन में तो आपको मिल ही जाएगा, वो भी इस वाले 617 मॉडल में। एंड देन हमारा आता है सेल्फ डिफाइन कीज, मैंने आपको बता दिया क्या होता है। एंड गाइस ये जो हमारा मैक्रो एडिटर होता है ना, ये हमारा एक और चीज़ का काम आता है। जैसे आपकी जो अप डाउन कीज़ होती है ना, ये जैसे इसमें WASD हमारी अप डाउन कीज़ है, तो आपको इसको कस्टमाइज़ करके अप डाउन कीज़ कहीं और करनी है ना शिफ्ट, तो आप इसके मैक्रो एडिटर में जाके आप इसको सही कर सकते हो, कस्टमाइज़ कर सकते हो। वो बहुत हेल्पफुल है आपको। वैसे करना नहीं चाहिए क्योंकि देखो FN बटन जो है ना, इस कीबोर्ड का ही सेकंड लेयर
बोलूँगी WSG तो मतलब अप डाउन कीज जो होती है ना वो यही रहनी चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। तो ये मैंने आपको सॉफ्टवेयर का वो भी दे दिया है, पूरा आउटलुक जो था इसका। इंटरफेस मैंने आपको ये लाइटिंग वाला बता दिया है, ये तो मैक्रो एडिटर था, ये लाइटिंग वाला बता दिया मैंने आपको कैसे चलेगा। सेल्फ डिफाइन में जाके क्या क्या कर सकते हो आप, ये सॉरी ये सेल्फ डिफाइन में जाके आप क्या क्या कर सकते हो वो भी मैंने आपको बता दिया है। पर की डिफरेंट RGB आपको मिल जाएगी इसमें से, कोड पे भी सेट करने की जरूरत नहीं, वो आपको यहाँ से सेट करके मिल जाएगी। एंड दैट्स ऑल, मैंने इतना तो सब कुछ आपको बता ही दिया है। अगर कुछ थोड़ा बहुत मेरी साइड से जाएगा तो प्लीज़ मुझे भी बताना कि मेरा क्या चीज़ मिस आउट हुई है। गाइस इस कीबोर्ड में ना आपको ऑल की एंटी घोस्टिंग मिल जाती है, पॉइंट मेरा मिस आउट हो गया था सॉरी स्टार्टिंग में, मुझे स्टार्टिंग में बताना था बट अब मैं इसको एंड में कवर कर देती हूँ। इसमें आपको ऑल की एंटी घोस्टिंग मिल जाएगी। एंड इसका जो मैंने की ड्राइवर था वो बता दिया, 50 मिलियन चीज़ मैंने आपको इसमें बता दी है जो कि 2790 कीबोर्ड है यार, जो भी ओवरऑल प्लास्टिक और जो चाहिए आपको 2790 सॉफ्टवेयर सपोर्ट मिल रहा है आपको, इतनी बढ़िया चीज़। तो मैं तो कहूँगी यार यू शुड गो फॉर इट। ग्रीन फ्लैग्स सीरियसली बहुत मज़ा आएगा यूज़ करके, मुझे भी बड़ा मज़ा आ रहा है। मैंने इसको अनबॉक्सिंग भी कर दिया आपके लिए। एंड कुछ अगर आपको पूछना हो तो मुझसे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं इस वीडियो के एंड में। एंड ऐसी ही बहुत सारी अमेजिंग वीडियोस मैं लाती रहूँगी अपने चैनल पे, सो डोंट वरी गाइस। इस बढ़िया से कीबोर्ड को ना आप अमेजोन से बाय कर सकते हो या रेड ड्रैगन की जो अपनी साइट है ना आप वहाँ से भी बाय कर सकते हो। मैंने रेड ड्रैगन की साइट से बाय करा था तो मुझे ऑलमोस्ट 100 रुपीज़ ऑफ मिल गया था बिकॉज मैंने ऑनलाइन पेमेंट करी थी। तो आप देख सकते हो आपको जैसे सूटेबल हो। सो गाइस आपको आज का वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब करके